हाय गाइस, यू आर वाचिंग फार्मेसी तैयब ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आए फार्मेसी तैयब। तो हम बात करते हैं जी, आज घरेलू टोटके और घरेलू नुस्खों की बात ना कर लें। और नज़ला ज़ुकाम तो हर किसी को होता है, गला भी ख़राब होता है। तो आज उसी के 5 घरेलू नुस्खे आपको बताता हूँ जो वाकई हमारी फिजिशियन और फार्मासिस्ट या मेडिकल फील्ड के अंदर भी जिनको हम नुस्खा मानते हैं। ठीक है, एक तो वो नानी चाची ताई पुप्पो के भी नुस्खे काफ़ी सारे होते हैं ना, उनको भी हम थोड़ा सा कम वैल्यू देते हैं। लेकिन आज आपको बताऊंगा देसी नुस्खे। ज़रूरी नहीं है ना आप हर दफ़ा नज़ला हो तो आप भाग के फार्मेसी पे चले जाओ, मेडिकल स्टोर पे चले जाओ, सलाम अलैकुम फार्मासिस्ट साहब दे दे दवाई। तो कुछ चीज़ें घर भी होनी चाहिए। ठीक है, जैसे ये अंदर कोरोना का सीज़न आया था तो हर चीज़ घर पे शिफ्ट हो गई थी ना, इसी तरह अगर कोरोना के अंदर रह के भी हम घर में इलाज कर सकते हैं तो आज अल्हम्दुलिल्लाह 2025 की बात कर रहे हैं तो कोरोना नहीं है, कुछ भी नहीं है, सेफ है, पूरा दुनिया सेफ है। तो कुछ टोटके आपको बताता हूँ, घर में इस्तेमाल किया करें। 7 दिन तक अगर ज़ुकाम, नज़ला, बुखार, गला ख़राब इन चीज़ों से सही ना हो तो फिर आप जाके जो है वो यानी सर लाइट सा नज़ला, लाइट सी खांसी, लाइट सा आपका जो है वो गले में पेन, इन चीज़ों से आपकी हट जाए। सबसे पहले है जी अदरक की चाय शहद डाल के। अब आप सोचेंगे कि अदरक की चाय कैसे बनेगी, दूध डालेंगे, पत्ती डालेंगे? ना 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 ना। 5 से 6 छोटी बारीक स्लाइसिस लेनी है अदरक की, उसको पानी के अंदर उबालना है अच्छे से। जब पानी का कलर चेंज हो जाए तो उसके अंदर चीनी या गुड़ डाल देना। जब उसको नीचे उतार लेना कप के अंदर, उसके अंदर 1 चम्मच शहद डाल देनी। इससे क्या होगा कि आपको जो गले के अंदर बार बार खांसी हो रही है या जो इन्फेक्शन अटैक हुआ हुआ, वायरल या फ्लू आपको हुआ हुआ है, तो वो आपका कवर हो जाएगा। 2-3 दिन इस्तेमाल करें। अगर नहीं रुकता आपका ज़ुकाम या खांसी तो फिर आप जा सकते। तो दूसरा घरेलू नुस्खा जो मैं अपने मरीजों को बड़ा ही रिकमेंड करता हूँ नज़ला ज़ुकाम के अंदर, आपको बताता हूँ, स्टीम भाप लेना। किस चीज़ की? जैसे यूकलिप्टस ऑयल भी आप डाल सकते हैं। यूकलिप्टस ऑयल अगर आपको ना मिले तो मार्केट के अंदर आपको जो है वो चोकर मिल जाएगा ना, थोड़ा सा, तो 5-10 रुपए का चोकर लें। एक बड़ा बर्तन पानी का ऊपर रखें, चोकर अंदर डालें और जो है उसके ऊपर ढक्कन रख दें। उसकी भाप को जो है क्लोज करें बर्तन के अंदर और एक कपड़ा लेके उसको सूंघे, उसकी भाप को आगे पूरा जाने दें। ये क्या करेगा, हमारा जो नेजल ट्रैक है उसको सारा क्लियर करे। नेजल कंजेशन यानी जो यार नाक बड़ा दर्द कर रहा है, इसको कहते हैं नेजल कंजेशन। सारा यहाँ से अंदर दर्द करना जो है वो, तो क्या होगा, स्टीम लेंगे, यूकलिप्टस ऑयल डाल लें, या मैंने आपको जो देसी जुगाड़ बताया कि आप चोकर लेके थोड़ा उसको उबाल के उसकी स्टीम ले लें, तो आपको नज़ला ज़ुकाम ये भाग जाएगा बेचारा। ठीक है, पूरी भाप जब अंदर जाएगी नेजल ट्रैक साफ हो जाएगा और आगे सांस की नाली, फेफड़े, सारी इन्फेक्शन कवर होगी। नंबर 4, रात को हल्दी का दूध लेना। जब भी ऐसी कोई इन्फेक्शन हो तो आप क्या करें, थोड़ी सी 1 चम्मच का चौथा हिस्सा हल्दी, गरम बॉयल दूध नीचे उतार लेना, उसके अंदर हल्दी मिक्स करके वो पी जानी है। ये क्या एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है इसके अंदर। ठीक है, गला सूजा हुआ है आपका या मतलब उधर म्यूकस ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है आपके फेफड़ों के अंदर, तो इससे क्या होगा, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है, तो सारी जो सोजिश वगैरह आपके नेजल कैविटी के अंदर आ रही है या गले के अंदर, थ्रोट के अंदर आ रही है, लंग्स के अंदर, वो सारी कवर हो जाएगी। चौथा और आखिरी देसी टोटका वो है जी, पानी बॉयल करे बहुत हाई टेम्परेचर पे, उसको किसी स्टील वाले डब्बे में डाल लें, उसके अंदर 3 से 4 चम्मच नमक के डालने हैं। उसको जैसे हिलाएंगे, क्योंकि वाटर पहले हाई टेम्परेचर पे, जैसे नमक हिलाएंगे वो अंदर आलू हो जाएगा। इसके गरारे करने हैं हमें, यानी पीना नहीं है, सिर्फ मुंह के अंदर लेना है और गले को वॉश करना है बार बार। पानी मुंह के अंदर रहे लेकिन गले का ऊपर वाला हिस्सा पूरा वॉश हो रहा हो, स्पेशली सोर थ्रोट के अंदर। जब हमारा गला बहुत ज्यादा दर्द कर रहा हो, पानी तक हम ना पी रहे हो, तो ये आपने सोर थ्रोट के लिए इस्तेमाल करना है। और अगर खांसी बहुत ज्यादा हो रही है तब भी आपने ये यूज करना है। नज़ला वगैरह की वजह से खांसी हो जाती है तो आपने दिन में 1 दफा 2 दफा गरारे करें। इससे क्या होगा, ये सबसे पहले तो बैक्टीरिया को किल करेगा, जो यानी कि थ्रोट के अंदर बैक्टीरिया प्रोड्यूस हो रहे हैं ना, जिसकी वजह से सोर थ्रोट होता है, उसको किल करेगा। फिर ये सोज वगैरह भी कम करेगा, पेन भी आपके रिलीफ करेगा। तो ये वो देसी टोटके या नुस्खे थे जिससे आप घर बैठे बैठाए अपना नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश को ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन एक प्रिकॉशन, 7 दिन तक अगर नॉर्मल सिम्टम्स हैं 7 दिन तक आप ये यूज़ करें इनमें से कोई भी नुस्खा या टोटका,
तो उसके बाद अगर नहीं होता तो आप जो है फिजिशियन या डॉक्टर के साथ रब्ता करें। सो थैंक यू वेरी मच, लव यू सो मच, अल्लाह।